हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे पास टोयोटा करोला 2014 मॉडल है। इसमें प्रॉब्लम है, ये गाड़ी बहुत ज़्यादा मिसफायर कर रही है। तो हम इसे डायग्नोस करेंगे। डायग्नोस करने पर देख सकते हैं यहाँ प्रॉब्लम आ रहा है इंजन स्टार्टेबिलिटी का। तो ये ज़्यादातर फॉल्ट आते हैं जब थ्रॉटल बॉडी बहुत ज़्यादा डस्ट हो और स्पार्क प्लग ख़राब हो गए हों। तो हम थ्रॉटल बॉडी को अच्छे तरीके से क्लीन करेंगे। ये देख सकते हैं हमने इसको अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है और इसके स्पार्क प्लग को भी हम चेंज करेंगे। ये देखिए पुराने में वो स्पार्क प्लग है और इसको फिर से डायग्नोस करेंगे और फॉल्ट कोड को रेज़ करेंगे और कार को स्टार्ट करके चेक करेंगे। देख सकते हैं कार स्टार्ट हो गई है, इंजन फंक्शन में लाइट भी चली गई है।